अरे मुझे कोई बचाओ, मेरा पर्स चोरी कर रहा है, या आदमी बचाओ। साली हरामी लड़की अपना पर्स छोड़ती है या नहीं, वरना जान से मार दूंगा तुम्हें। चल छोड़ अपना पर्स और दफा हो जाओ यहाँ से। साले हरामी इस बेचारी का पर्स लेकर भागता है। आज तो मैं तुम्हें जान से ही मार दूंगी। तुम्हें बिल्कुल भी शर्म नहीं आता इस बेचारी गरीब का पैसा लूटने में। दीदी मुझे पर्स ले जाने दो ना, मुझे पैसों की जरूरत है। साले पैसों की जरूरत है तो जाकर के कहीं पर काम कर। इस बेचारी का पर्स लेकर क्यों भाग रहा है? चलो दफा हो जा यहाँ से। तुम उठ जाओ बहन, ठीक हो ना? तुम्हें कहीं पर चोट तो नहीं लगा? ये लो तुम्हारा पर्स, अपना ख्याल रखा करो। बहुत बहुत शुक्रिया बहन, मेरा पैसा और पर्स बचाने के लिए। दोस्तों, अगर आप किसी भगवान को सच्चे दिल से मानते हो तो एक लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए।